से एक भाईचारे का पैगाम देने का काम करे यही हमारी प्राथमिकता है क्योंकि मानवता ही परम धर्म है और हमें मानवता के लिए हर संभव प्रयास करने चाहिए और एक बड़ी चीज देखने को मिली है ऐसी परिस्थिति में भी जब लोग पूरी तरीके से पीड़ित है चाय नहीं बना सकते तो एक भाईचारा देखने को पंजाब में मिला है जिसके भी हम घर गए हैं सामान देने के लिए उन्होंने कहा सामान छोड़िए पहले आप लोग चाय पीजिए बैठिए यही होता है असली भाईचारा और बाखूबी पंजाब ने ये दिखा दिया है पंजाब के वासियों ने लोगों ने ये दिखाया है कि वास्तव में भाईचारे के लिए हमें मिसाल देनी चाहिए चाहे हम किसी भी परिस्थिति में क्यों ना हो उसी परिस्थिति को सिख समाज अन्य तमाम समाज जो पंजाब में जो तमाम समुदाय हैं हम उनका भी तहदिल से शुक्रिया अदा करते हैं पश्चिम उत्तर प्रदेश ही नहीं पूरे देश का मुसलमान तन तंद, तंद, मन धन के साथ में सिख समाज के पूरे पंजाब के आवाम के साथ खड़ा है अब हमारे प्रवक्ता राष्ट्रीय प्रवक्ता है साजिश चौधरी वो भी दो बात आपके समक्ष रखेंगे मैं तो एक ही बात कहूंगा मुसीबत चाहे कितनी भी बड़ी हो पर सरदारी नहीं जाती बहुत बढ़िया। बस एक ही बात है चाहे इस दर देश में कहीं भी बॉर्डर पर कितनी भी बड़ी मुसीबत आ जाओ मैंने एक ही फिल्म की कि सरदारी नहीं जाएगी पानी पानी जो है ना सिर से भी ऊपर तक चला जाए पर सरदारी जाएगी नहीं मैं ये आज फकर से बोल रहा हूँ और हम साथ में हैं तो और जो आगे के लिए भी पूरी साथ पूरी में है और लोग इतने मजबूत हैं इतनी हार्ड परिस्थिति में भी रिसेप्शन जो भी लोगों की सेवा कर सकते तमाम हम देख रहे हैं बहुत मजबूत कुमार मजबूती से खड़ी और पूरा देश आपके साथ खड़ा है जय हिंद जय भारत जो आगे जरूरत होगी वो भी पूरी करे बिल्कुल नहीं पूरी चलिए धन्यवाद ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਭਰਾ ਜਿਹੜੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਿੰਘ ਆਏ ਆ ਮੁਸ਼ੱਫਰ ਨਗਰ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਵਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਮੁਸੀਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਆ ਇਹ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਿਣਗੇ ਸਾਰੇ ਜਿੰਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਾਈਚਾਰਾ ਵਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜਾ ਵਾ ਜੀ ਐਣ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਨਾਲ ਧੰਨਵਾਦ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਉਣਾ ਵਾ ਸਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਪਹੁੰਚੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਗਾ ਕਣਕ ਵਾਸਤੇ ਬਜਾਈ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਤੇਲ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਸਾਨੂੰ ਕਣਕ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਬਜਾਈ ਵਾਸਤੇ ਡਾਈ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਪਹੁੰਚੇ ਜਿੰਨੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਸੋਚਣੇ ਜਿੰਨੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਲਿਆਉਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਆ ਸਮਾਨ ਉਹ 10 ਦਿਨ 10 ਦਿਨ ਖਲੋਕੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਧੰਨਵਾਦ ਵੈਗਰ ਜੀ ਅਕਾਲ ਸਾਹਿਬ ਵੈਗਰ